ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸਹਿਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਪੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਪੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਲਾਇ ਰਹਾਂ ਲਿਵਤਾਰ ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋਏ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕੇਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈਐ ਕੇਵ ਕੂੜਾ ਟੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚੱਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਆਕਾਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਈ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਜੀ ਹੁਕਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ ਹੁਕਮੀ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਹੁਕਮ ਲਿਖ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਪਾਈਆ ਹੈ ਇੱਕ ਨਾ ਹੁਕਮੀ ਬਖਸੀ ਸਿੱਖ ਹੁਕਮੀ ਸਦਾ ਭਵਾਈਆ ਹੈ ਹੁਕਮੈ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਏ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁੱਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋਏ ਗਾਵੈ ਕੋ ਤਾਣ ਹੋਵੈ ਕਿਸੈ ਤਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਨੀਸਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਗੁਣ ਵਡਿਆਈ ਆਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਸਾਜ ਕਰੇ ਤਨ ਖੇਹ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜੀ ਲੈ ਫਿਰਦੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜਾਪੈ ਦਿਸੈ ਦੂਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਦਰਾ ਹਦੂਰ ਕਥਰਾ ਕਥੀ ਨਾ ਆਵੈ ਤੋਟ ਕਾਥੇ ਕਾਥ ਕਥੀ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੇਦਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਥੱਕ ਪਾਹੇ ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਹੁਕਮੀ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹ ਨਾਨਕ ਵਿਖਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਪਾਉ ਅਪਾਰ ਆਖਿਆ ਮੰਗੈ ਦੇ ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਫੇਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀਐ ਜਿਤ ਦੁਸੈ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹਾਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀਐ ਜਿਤ ਸੁਣ ਤਰੇ ਪਿਆਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾ ਓੜਿਆਈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਗਾਵੀਐ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ ਜੇ ਹਉ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨੋ ਨਾ ਜਾਈ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇੱਕ ਉਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਤੀਰਥ ਨਹਾਵਾਂ ਜੇ ਤਿਸ ਭਾਵਾਂ ਵਿਣ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਹਾਏ ਕਰੀ ਜੇਤੀ ਸੇਠੋ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਣ ਕਰਮਾ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਣਿਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇੱਕ ਉਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਯਾਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਏ ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚੱਲੈ ਸਭ ਕੋਏ ਚੰਗਾ ਨਾਂ ਰਖਾਏ ਕਹਿ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗਲੇ ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕਿ ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸੀ ਦੋਸਤ ਤਰੇ ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣੇ ਗੁਣ ਕਰੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ ਇਤਿਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਏ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਬਲ ਆਕਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ ਸੁਣਿਆ ਪੋਹੇ ਨਾ ਸੁਕੈ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਈਸ਼ਵਰ ਵਰਮਾ ਇੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਮੁਖਸਾ ਲਾਹਣ ਮੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ ਸੁਣਿਆ ਸ਼ਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਸੁਣਿਆ ਅਠ ਸੜਕਾ ਇਸਨਾਨ ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਪਾਵੈ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਣਾ ਕੇ ਗਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੈ ਅਸਗਾਹ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੇ ਪਛਤਾਏ ਕਾਗਦ ਕਲਮ ਲਿਖਣ ਹਾਰ ਮੰਨੇ ਕਾ ਬਹਿ ਕਰਨ ਵਿਚਾਰ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਸੁਰਤ ਹੋਵੈ ਮਨ ਬੁੱਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਸਗਲ ਭੁਣ ਕੀ ਸੁਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਮੋਹ ਝੋਟਾ ਨਾ ਖਾਏ ਮੰਨੈ ਜਮਕੈ ਸਾਥ ਨਾ ਜਾਏ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਮਾਰਗ ਠਾਕ ਨਾ ਪਾਏ ਮੰਨੈ ਪਤਸਿਓਂ ਪਰਗੁੜ ਜਾਏ ਮੰਨੈ ਮਗ ਨਾ ਚੱਲੈ ਪੰਥ ਮੰਨੈ ਧਰਮ ਸੇਤੀ ਸੰਬੰਧ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਪਾਵੈ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਮੰਨੈ ਪਰਵਾਰੈ ਸਾਧਾਰ ਮੰਨੈ ਤਰੈ ਤਾਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਮੰਨੈ ਨਾਨਕ ਭਵੈ ਨਾ ਭਿੱਖ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਪੰਜ ਪ੍ਰਮਾਣ ਪੰਜ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪੰਚੇ ਪਾਵੈ ਦਰਗਹਿ ਮਾਨ ਪੰਚੇ ਸੋਹੈ ਦਰ ਰਾਜਾਨ ਪੰਚਾਂ ਕਾ ਗੁਰ ਇੱਕ ਧਿਆਨ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਕਰੈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਤੇ ਕਹਿ ਕਰਨੈ ਨਾਹੀ ਸੁਮਾਰ ਧੌਲ ਧਰਮ ਦੇ ਆਕਾ ਪੂਤ ਸੰਤੋਖ ਤਾਪ ਰੱਖਿਆ ਜਿਨ ਸੂਤ ਜੇ ਕੋ ਬੁੱਝਿਆ ਹੋਵੈ ਸਚਿਆਰ ਧਵਲੈ ਉੱਪਰ ਕੀਤਾ ਭਾਰ ਧਰਤੀ ਹੋਰ ਪ੍ਰੈ ਹੋਰ ਹੋਰ ਤਿਸਤੇ ਭਾਰਤ ਲੈ ਕਮਜ਼ੋਰ ਜੀ ਜਾਤ ਰੰਗਾ ਕੇ ਨਾਵ ਸਭਨਾ ਲਿਖਿਆ ਬੜੀ ਕਲਾਮ ਇਹੋ ਲੇਖਾ ਲਿਖ ਜਾਣਾ ਕੋਹੇ ਲੇਖਾ ਲਿਖਿਆ ਕੀਤਾ ਹੋਏ ਕੀਤਾ ਤਾਣ ਸਵਾਲਿਆ ਰੂਪ ਕੀਤੀ ਦਾਤ ਜਾਣਾ ਕੌਣ ਕੂਤ ਕੀਤਾ ਪਸਾਓ ਇੱਕੋ ਕਵਾਓ ਤਿਸਤੇ ਹੋਏ ਲੱਖ ਦਰੀ ਆਓ ਕੁਦਰਤ ਕਮਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਜਪ ਅਸੰਖ ਭਾਓ ਅਸੰਖ ਪੂਜਾ ਅਸੰਖ ਤਪਤਾਓ ਅਸੰਖ ਗ੍ਰੰਥ ਮੁੱਖ ਵੇਦ ਪਾਠ ਅਸੰਖ ਯੋਗ ਮਨ ਰਹਿ ਉਦਾਸ ਅਸੰਖ ਭਗਤ ਗੁਣ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਅਸੰਖ ਸਤੀ ਅਸੰਖ ਦਾਤਾਰ ਅਸੰਖ ਸੂਰਮੋਹ ਪਕਸਾਰ ਅਸੰਖ ਮੌਨ ਲੇ ਵਲਾਏ ਤਾਰ ਕੁਦਰਤ ਕਮਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਮੂਰਖੰਧ ਘੋਰ ਅਸੰਖ ਚੋਰ ਹਰਾਮ ਖੋਰ ਅਸੰਖ ਅਮਰ ਕਰ ਜਾਹੇ ਜੋਰ ਅਸੰਖ ਗਲ ਵੱਢ ਹੱਤਿਆ ਕਮਾਹੇ ਅਸੰਖ ਪਾਪੀ ਪਾਪ ਕਰ ਜਾਹੇ ਅਸੰਖ ਕੂੜਿਆਰ ਕੂੜੇ ਫਿਰਾਹੇ ਅਸੰਖ ਮਲੇਚ ਮਲ ਭਖ ਕਾਹੇ ਅਸੰਖ ਨਿੰਦਕ ਸਿਰ ਕਰੈ ਭਾਰ ਨਾਨਕ ਨੀਚ ਕਹਿ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਨਾਵ ਅਸੰਖ ਥਾਵ ਗਮ ਅਗਮ ਅਸੰਖ ਲੋ ਅਸੰਖ ਕਹਿ ਸਿਰ ਭਾਰ ਹੋਏ ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ ਅਖਰੀ ਲਿਖਣ ਬੋਲਣ ਬਾਣ ਅਖਰਾ ਸਿਰ ਸੰਜੋਗ ਬਖਾਣ ਜਿਨ ਇਹ ਲਿਖੇ ਤੇ ਸਿਰ ਨਾਹੇ ਜੇ ਫਰਮਾਏ ਤੇ ਤਿਪਾਹੇ ਜੇ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤਾਂ ਨਾਓ ਵਿਣ ਨਾਵੈ ਨਾਹੀ ਕੋ ਥਾਓ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ
ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀ ਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਭਰੀਐ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ, ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ, ਬੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ, ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਐ ਉਹ ਧੋਏ, ਭਰੀਐ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ, ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕਹਿ ਰੰਗ, ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹ, ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ, ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੋ, ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵੋ ਜਾਹੋ, ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦਤ ਦਾਨ, ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨ, ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਉ, ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਹਾਉ, ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾਹੀ ਕੋਏ, ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ, ਸਵਸਥ ਆਥ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਓ, ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਓ, ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕਵਣ, ਕਵਣ ਥਿੱਤੇ ਕਵਣ ਵਾਰ, ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹੋ, ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰ, ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ, ਜੇ ਹੋਵੇ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ, ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ, ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ, ਥਿਤ ਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣ, ਰੁੱਤ ਮਾਹੋ ਨਾ ਕੋਈ, ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਹੋ ਸਾਜੇ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ, ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਲਾਹੀ, ਕਿਉਂ ਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ, ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ, ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਜ, ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਹਿ ਹੋਵੈ, ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪਾ ਜਾਣਾ, ਅੱਗਾ ਗਿਆ ਨ ਸੋਹੈ, ਪਾਤਾਲਾਂ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ, ਆਗਾਸ ਆਇਆ ਆਗਾਸ, ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ, ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ, ਸਹਸ ਅਠਾਰਹ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ, ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ, ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਆਖੀਐ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ, ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੇ, ਇੱਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ, ਨਦੀਆਂ ਤੈ ਵਾਹ, ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆਂ ਹੈ, ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ, ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ, ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ, ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰਾਏ, ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾ ਵਾਰ, ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੀਤੇ ਬਿਲਲਾਹ, ਤਾਂ ਕਿ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ, ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ, ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਆ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਓ, ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਓ, ਏਵਡ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ, ਤਿਸ ਉੱਚੇ ਕਹੋ ਜਾਣੈ ਸੋਏ, ਜੇਵੜ ਆਪ ਜਾਣੈ ਆਪ ਆਪੇ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ, ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤੇਲ ਨਾ ਤਮਾਏ, ਕੇਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋ ਦਾ ਪਾਰ, ਕੇਤਿਆ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ, ਕੇਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ, ਕੇਤੇ ਲੈ ਲੈ ਮੁਕਰ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ, ਕੇਤਿਆ ਦੁਖ ਭੁਖ ਸਦਮਾਰ, ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ, ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੇ ਹੋਏ, ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ, ਉਹ ਜਾਣੈ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਹੇ ਖਾਏ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਦੇਹ, ਆਖੈ ਸੇ ਪੇ ਕੇ ਕੇ, ਜਿਸ ਨੋਂ ਬਖਸੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ, ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਆਵੈ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲਾ ਸਮਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਅਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਆਖ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵਲਾਏ, ਆਖੈ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਵਖਿਆਣ, ਆਖੈ ਬਰਮੇ ਆਖੈ ਇੰਦ, ਆਖੈ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਆਖੈ ਈਸਰੇ ਆਖੈ ਸਿੱਧ, ਆਖੈ ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੈ ਦਾਨਵ ਆਖੈ ਦੇਵ, ਆਖੈ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕੇਤੇ ਆਖੈ ਆਖਣ ਪਾਹ, ਕੇਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉੱਠ ਉੱਠ ਜਾਹੇ, ਏਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਕਰੇਹ, ਦਾਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੇਈ ਕਿਹੇ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਆਖੈ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਆ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾਂ ਗਾ ਵਾਰ, ਸੋ ਦਾਰ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰ ਕਿਹਾ, ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ, ਵਾਜੇ ਨਾਦਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਅਸੰਖਾ, ਕੇਤੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਕੇਤੇ ਰਾਗ ਭਰੀ ਸਿਉ ਕਈਨ, ਕੇਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਤੁਨੋ ਪਾਉਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ, ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ, ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣਾ, ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਈਸ਼ਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ, ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ, ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ, ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ, ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨੇ, ਸੁਰਗਾ ਮਛ ਪਜਾਲੇ, ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ, ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂ ਬਲਸੂਰਾ, ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ, ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਤਾਰੇ, ਸੇਹੀ ਤੁਧਨੋਂ ਗਾਵੈ ਜੋਤ ਪਾਵਨ, ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ, ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿਤ ਨਾ ਆਵਨ, ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ, ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ, ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ, ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਏ ਨਾ ਜਾਸੀ, ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ, ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ, ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ, ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ, ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ, ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ, ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਾਹਾਂ ਪਾਤ ਸਾਹਿਬ, ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ, ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮ ਪਤ ਝੋਲੀ, ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤ, ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ, ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ, ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ, ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼, ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ, ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ, ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾਕੀ, ਨਿਧ ਸਿਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ, ਸੰਜੋਗ ਵਿਯੋਗ ਦੋਇ ਕਾਰ ਚਲਾਵ ਹੈ, ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼, ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ, ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀ ਬਾਣ, ਜਿਵ ਤਿਸ ਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ, ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ, ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵੈ, ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼, ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ, ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ, ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼,
एक दूजी भाव लख हो लख हो है लख वीस लख लख गेड़ा आखिया है एक नाम जगदीश ए तुराहे पत पवड़िया चढ़िया होए कीस सुन गल्ला आकाश की कीटा आई रीस नानक नदी पाई है कूड़ी कूड़ा ठीस आखण जोर चुपै नह जोर जोर न मंगण देण न जोर जोर न जीवन मरण नह जोर जोर न राजमाल मन सोर जोर न सुरती ज्ञान विचार जोर न जुक्ति छुटै संसार जिस हथ जोर कर वेखै सोए नानक उत्तम नीच न कोए राती रुती थिती वार पवन पानी अग्नि पाताल तिस विच धरती ताप रखी धर्मसाल तिस विच जीए जुगत के रंग तिनके नाम अनेक अनंत करमी करमी होए विचार सचा आप सचा दरबार तितै सोहन पंच परवान नदरी करम पवै नीसान कच पकाई उथै पाए नानक गया जा पै जाए धर्म खंड का यो धर्म ज्ञान खंड का अख हो कर्म केते पवन पाणी वै संतर केते कान महेश केते बरमे काड़त कड़िया है रूप रंग के वेस केतिया कर्म भूमि मेर केते केते तूप देस केते इंद चंद सूर केते केते मंडल देस केते सिद्ध बुद्ध नाथ केते केते देवी वेस केते देव दानव मोन केते केते रतन समुंद केतिया खाणी केतिया बाणी केते पात नरिंद केतिया सुरती सेवक केते नानक अंत ना अंत ज्ञान खंड मह ज्ञान प्रचंड तिथै नाद विनोद कोट आनंद सरम खंड की बाणी रूप तिथै घट घड़िया बहुत अनूप ताकिया गल्ला कथिया न जाहे जे को कहे पिछै पछताए तिथै घड़िया सुरत मत मन बुद्ध तिथै घड़िया सुरा सदा की सुध कर्म खंड की बाणी जोर तिथै होर ना कोई होर तिथै जोध महाबल सूर तिन मैं राम रहया भरपूर तिथै सीतो सीता मैं ममा है ताके रूप न कथने जाहे ना ओहे मरह न ठागे जाहे जिनका राम वसै मन माहे तिथै भक्त वसै के लो अकर आनंदो सच्चा मन सोए सच खंड वसै निरंकार कर कर वेखै नदर निहाल तिथै खंड मंडल वर भंड जे को कथै ता अंत ना अंत तिथै लो अलो आकार जिव जिव हुक्म तिवै तिवकार वेखा विकसै कर विचार नानक कथना करड़ा सार जात पहारा धीर सुनियार अहरण मत वेद हथियार पाओ खला अग्नि तपताओ भांडा पाओ अमृतो तिताल घड़िया शब्द सची टकसाल जिनको नदर कर्म तिनकार नानक नदरी नदर निहाल सलोक पवन गुरु पाणी पिता माता तरत महत दिवस रात दोए दाई दाया खेलै सकल जगत चंगे आइया बुरे आइया वाचै धर्म दूर करमी आपो अपनी के नेड़ै के दूर जिनी नाम ते आया गए मसक्कत काल नानक ते मुख उजले केती छुट्टी नाल जिनी नाम ते आया गए मसक्कत काल नानक ते मुख उजले केती छुट्टी नाल वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। एकोंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभम गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक हो से भी सच सोचे सोच न हो वही जे सोची लखवार चुपै चुप न हो वही जे लाए रहा लवतार भुखिया भुख न उतरी जे बन्ना पुरिया पार सह स्याण पालक हो ता इक न चले नाल किव सचियारा होइए किव कूड़े तुटे पाल हुक्म रजाई चलना नानक लिखिया मेरे प्रीतमा जियो तुझ बिन खरी
खरी वाणी मेरे पीतमा गो पुत बेन खरी फिर क्यों सुख पाए बिन फिर क्यों सुख पाए गुर आगा करो बिनंती जे गुर पावे जो मिले तिवें मिलाए जो मिले सुहागण ना पिर मरे न जाए ना पिर मरे न जाए मिल मेरे प्रीत मानियो तुद बिन खरीन मानी मिल मेरे प्रीत मानियो बिन करीन मैं नैनी नींद न आवे जियो मैं नैनी नींद न आवे जियो आवे अन्न न पानी मिल मेरे प्रीत मां जियो तुद बिन खरीन वाणी मेरे प्रीत माजियो तुद बिन खरीन वाणी तुद बिन खरीन वाणी तुद बिन खरीन वाणी छोटी सी अनाउंसमेंट है पहले मेरी थोड़ी सी जरूरी बेनती हूँ सुन लीजिए जी अपना नेम मत छोड़ देना और कल का दिन तो ज़रूर परी सारी रात जागना कल की और परसों की बाबा नंद सिंह जी के वचन है कीमती हैं सुन लीजिए कहते थे ये रात ये जो दो रातें हैं 14 रात से लेके 15 रात कहते तो दो रातें पूरी कोई जाग ले सिर्फ नाम जपते हुए बात ना करें बात मजबूरी में ही करें बात ना करें कहते थे पूरे साल के नित्यनेम का फल झोली में पड़ जाता है पूरे साल के तो ये दो रातें तो दूसरी रात तो हमारी गुरु के चरणों में बीत ही जाएगी जो कल की रात है 12 बजे सब लोग स्नान कर लेना मेरी बेनती है चरणों में 12 बजे स्नान करके नित्यनेम में जुड़ जाना जो लाइव लिंक आता है वो पाठ में जुड़ना गुरु नानक पातशाह का अवतार पूर्व है हमारे जीवन में इससे बड़ा दिन हो नहीं सकता प्यार से बोलिए धन गुरु नानक
और दूसरी विनती, मैंने इतने दिनों में एक बार भी सबसे नहीं कहा कि प्रभात फेरी में ज़रूर चढ़ना है, पर कल आप सबको, चाहे बच्चा हो, चाहे बूढ़ा हो, चाहे बीमार हो, सबको प्रभात फेरी में ज़रूर चलना है, यहाँ से साथ में चलना है। और हम कल की प्रभात फेरी, आपको पता, कहीं भी रुकते नहीं, सिर्फ एक या दो जगह पर रुकते हैं, जो पाँच प्यारे की सेवा के लिए सबको मना कर दिया होता कि नहीं रुकेंगे क्योंकि गुरुद्वारे पहुँचना होता है, तो उल्टा रोज़ से जल्दी पहुँच जाती है। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि कल का दिन ज़रूर सब ने चलना है, ज़रूर मन बना के आएगा, सुबह भी सफ़ेद कपड़े, रात को भी सफ़ेद कपड़े, बेनती है चरणों में, हो सके तो ज़रूर पहने, क्योंकि एक अलग नज़ारा होता है, ऐसा लगता है देवी देवता उतर के आ गए सब, यार जो बोलिए दान गुरु नानक, और सच में आते हैं। मैं कई बार सत्संग विचार करता हूँ, गुरु नानक पाशाह मेरे कितने बड़े हैं, कितने बड़े हैं, मैं आप थोड़ा विचार करके देखो, मैंने बहुत ध्यान से इस पॉइंट को समझने की कोशिश की। चाहे छोटा दरबार हो, चाहे बड़ा दरबार हो, चाहे उससे बड़ा दरबार हो, बड़े से बड़ा दरबार, गुरु नानक पाशाह के गुरुपुरब के बाद ना सब लोगों के मुख से सुनोगे हमारे यहाँ इतनी संगत थी, इतनी संगत थी, आज तक कभी देखी नहीं, हर जी बोलिए धन गुरु नानक, सब ये बात कहेंगे। हर दरबार वाला, हर कीर्तन दरबार में जब वो कहेंगे इतनी संगत तो आज तक हमने नहीं देखी, भीड़ ही भरी थी, माथा टेकने का टाइम नहीं था। हमारे पास में एक दशमेश दरबार है गुरुद्वारा, मैं वहाँ पर लंगर खाने जरूर जाता हूँ, बहुत प्यारा स्वाद बनाते हैं, हर जी बोलिए धन गुरु नानक। वहाँ पर 11 बजे 11:30 बजे से लंगर शुरू होता है, शाम तक हर 15 मिनट में हजारों लोग खाते उठते हैं, 15 मिनट में हजारों लोग खाते उठते हैं, पर वो संगत ख़त्म नहीं होती, यार जी बोलिए धन गुरु नानक। यहाँ पे देखो थारे सिंह दरबार देख लो, यार जी बोलिए धन गुरु नानक, गुरु नानक पाशाह सबके झोलियाँ भर देते हैं कल के दिन, यार जी बोलिए धन गुरु नानक। मतलब हर आदमी को क्या चाहिए, सब चाहते कि हमारे यहाँ संगत बहुत हो। गुरु नानक पाशाह कल के दिन हर एक को इतनी संगत भेज देते हैं, इतनी संगत भेज देते हैं कि हर कोई खुश हो जाता है। और ये सोचो संगत आती कहाँ से है, कभी विचार करके देखो। मैं सोचता हूँ संगत तो यही है, फिर सारे गुरुद्वारे कैसे फुल हो जाते हैं, छोटे से बड़े सारे के सारे कहाँ से आती है। मेरी भावना है, मेरा मन कहता है कि 33 करोड़ देवी देवता उतर आती है धरती पर कल के दिन। सारी संगत के चरणों में विनती है, कल प्रभात फेरी दास के घर के यहाँ से जाती है, तो सारी संगत के चरणों में विनती कि ज़रूर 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 चलना है, मन बना के आई। जो बुज़ुर्ग हैं उनके लिए गाड़ियाँ लगा दी हैं, बहुत सारी लाइन लगा दी है गाड़ियों की, गाड़ियों में बैठ जाए, पर जितना हो सके थोड़ा कुछ कदम चलें, यहाँ से बोलिए धन गुरु नानक। बच्चों हैं, बच्चों को गोद में उठा के चलना मुश्किल है, वो माता है बच्चों को लेकर गाड़ियों में बैठ जाए, बसों में बैठ जाए, पर प्रभात फेरी में कल ज़रूर चले, साथ में चलें, और गुरुद्वारे में जाके प्रसाद खा के माथा टेक के फिर ही जाएं, ये नहीं कि बीच में से निकल के गुरुद्वारे चले जाएं, साथ में चलें, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तो सारी संगत के चरणों में विनती, और हाथ खड़े करके मुझे आज मेरे सामने मेरे गुरुसाहब जी के हुजूर में साथ में चलेंगे सब। जब दास पीछे मुड़ के देखे तो मुझे संगत का एंड नहीं दिखाई देना चाहिए, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। धन है संगत, धन गुरु की संगत। आप सबके चरणों में नमस्कार। कल का दिन बहुत कीमती है, बहुत ज़्यादा। एक एक सेकंड नाम जपने में, सेवा करने में बिताना, एक एक सेकंड। ये दातुए लेने वाला दिन है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। शुरू करिए बेटा।
भी तेरी कीमत ना पवे, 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 के बड़े आँखां ना तब भी तेरी कीमत कोई नहीं जान सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हर पंक्ति के बाद यह पंक्ति आई है गुरबाणी में, एक शब्द में 5 बार यह पंक्ति आई है कि तेरी कीमत कोई नहीं जान सकता, कितने आए कितने गए, तेरा अंत कोई नहीं पा सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। नाम ही नारायण है, नारायण ही नाम है। नारायण कौन है? वाणी कहती है जो ब्रह्मंड है सोई पिंड है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये जो हमारे शरीर के भीतर है ये ब्रह्मांड ही है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये ब्रह्मांड जो है यही नारायण है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो परम शक्ति एक ओंकार ओम। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारे बोलिए धन गुरु नानक। थोड़ा सा पहले इसे नॉर्मल तरीके से समझ लें। यहाँ पर ये लिखा है, इस शब्द का अगर पूरा भाव लें, अगर सारी पंक्तियाँ लेंगे तो शॉर्ट में ले लेते, समझ लेते हैं पहले। चाहे कोई कितना भी नाम जप ले, कितने भी युग बैठ के नाम जप ले, तेरा अंत नहीं पा सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
यहाँ पे दिनों की बात नहीं की, युगों की बात की है, करोड़ों सालों की बात की है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कोई ये कहे कि मैं उसे जान चुका हूँ, बड़ा मुश्किल है, मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। एवड ऊँचा हो वह कोई तीस ऊँचे को जाने, इतना बड़ा कोई होगा तो उस बड़े को जानेगा ना, उससे बड़ा तो कोई है ही नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कोट कोट मेरी आर्जा, मेरी आर्जा, मेरी आयु करोड़ों वर्ष, उससे भी ज़्यादा करोड़ों वर्ष हो जाए। पवन पीण अप्याओ, मैं खाना खाना छोड़ दूँ, सिर्फ पवन ही मेरा आहार हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। चांद सूरज दो गुफा न देखा, मैं ऐसी गुफा के अंदर बैठ जाऊँ ना मुझे चांद का पता चले ना सूरज का, सुपने सौ न था, नींद की जगह भी नहीं हूँ मेरे पास। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। स्वप्न में भी नींद ना आए, नींद में स्वप्न ना आए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ऐसे नाम जपूँ करोड़ों साल बैठ के, कि सोऊं भी ना खाऊं भी ना, सिर्फ नाम जपूँ करोड़ों साल, तो भी तुझे तेरा अंत नहीं पा सकता परमात्मा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तेरी नाम की कीमत का अंत नहीं पा सकता, नाम की कीमत भी तेरी कीमत ना पवे हों केवड़ आखा ना हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कितना भी कुछ कर लो, कितना भी। एक साइंटिस्ट ने अभी अभी एक नई थ्योरी लॉन्च की है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उनके लिए नहीं है, श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की वाणी में ये कब से है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु नानक पातशाह कहते हैं, लख पाताला पाताल, लख आकाशा आकाश, ओड़क ओड़क पाल थके, वेद कहने एक बात। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। थक गए वेद शास्त्र भी थक गए, उसका अंत नहीं पा सके। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पाताल ही नहीं है, पाताल के नीचे भी लाखों पाताल है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वाणी कह रही है, गुरु नानक पाशा कह रहे हैं, लख आकाशा आकाश, ओड़क ओड़क पाल थके, तेरा अंत पा ही नहीं सका कोई, ना कोई पा सकता है। साइंटिस्ट ने नई थ्योरी अभी लॉन्च की है, वो कह रहे हैं कि एक हम ऐसा, आपको पता है सबसे ज़्यादा तेज क्या है, स्पीड किसकी है, लाइट की। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। लाइट की स्पीड, सूरज की रोशनी को धरती में पहुंचने में 7.5-8 मिनट लग जाते हैं। लाइट सबसे स्पीड, बहुत तेज उसकी स्पीड होती है, हद से ज़्यादा है। इतनी तेज़ आज तक कोई गाड़ी बनी नहीं, ना ही नामुमकिन तो कुछ भी नहीं है, पर पता नहीं कितना समय लग जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। नामुमकिन किसी चीज़ को नहीं कहा जा सकता, सिर्फ उसके। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जो पॉइंट डिस्कस कर रहे हैं उसकी वजह है, साइंटिस्ट कहते हैं हम उसका पार कभी नहीं पा सकते कि ब्रह्मांड कितना बड़ा है। तो सवाल पूछा कि क्यों नहीं पा सकते, कहने लगे सबसे ज़्यादा स्पीड किसी चीज़ की तो वो लाइट की है। अगर हम कोई ऐसा यान बना भी लें जो कि इम्पॉसिबल है, बना भी लें कि लाइट की स्पीड से हम ट्रैवल करें और हम यूनिवर्स का एंड पाना चाहें कि कहाँ ख़त्म होता है ब्रह्मांड, तो कहते हैं अब हम ये समझ के हैरान हो गए हैं कि अगर लाइट की स्पीड से ट्रैवल कर भी लिया तो ब्रह्मांड लाइट की स्पीड से भी 100 गुना ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पॉइंट समझ में आ रहा है कि अगर हम यहाँ से वहाँ पहुँचना चाहते हैं पर वो वाला आदमी 100 गुना ज़्यादा स्पीड से भाग रहा है तो हम उसे कैसे पकड़ पाएंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक आदमी फ्लाइट में और एक पैदल हो, ये डिफरेंस है। हम चाह कर भी उसका पार नहीं पा सकते, वो साइंस के हिसाब से बात कर रहे हैं, पर वाणी कह रही है वही तो सृष्टि का मालिक है, सृष्टि ही निरंकार है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जो ब्रह्मांड है सोई पिंड है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसका पार नहीं पाया जा सकता, उसके नाम की कीमत का भी पार नहीं पाया जा सकता है, क्योंकि उससे बड़ा है उसका नाम। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारे बोलिए धन गुरु नानक। नाम, महापुरुष कहते थे असल में नाम की कीमत का पता तो महापुरुषों को यहीं लग जाता है, ज्ञानियों को, पर कहते आम इंसान को नाम की कीमत का पता तब चलता है जब मौत आती है, जब मृत्यु होती है, जब वहाँ पे कोई साथ नहीं होता, अंधेरा रास्ता खतरनाक, जब दूत लेने आते हैं, सख्त सजाएं सामने दिखाई देती हैं, घर वाले नीचे खड़े रो रहे होते हैं, आपको मदद करना भी कोई चाहे कोई नहीं कर सकता, उस वक्त जब नाम पास में आके खड़ा हो जाता है ना, घबरा मत मैं तेरे साथ हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तब पता चलता है नाम क्यों नहीं ज़्यादा जपा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहते जिस दिन पता चलेगा ना मरने के बाद के नाम की कीमत क्या है, इतनी ज़्यादा थी,
मैंने क्यों ज़्यादा नहीं जपा। ये सत्संग में बैठ के जपा हुआ आपका एक बार भी वाहिगुरु, एक एक सेकंड आपके लिए इतना, हमारे लिए इतना लाभदायक है, इसकी मिसाल नहीं दी जा सकती। कुछ कुछ है नहीं बताने के लिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। नाम इससे कीमती श्री सारी सृष्टि में कुछ नहीं, कुछ भी नहीं, और इसकी कीमत का भी कोई अंदाज़ा नहीं लगा सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पी तेरी कीमत ना पवे, और दो पंक्तियां गा लें। पी तेरी कीमत ना पवे, कुस्ता कटिया वार वार पीसड़ पीसा पाए, अपने तन को मैं टुकड़े टुकड़े जरा जरा कटवा लूं। हर जे बोलिए धन गुरना। अग्नि सेती जालिया पसम सेती रल जाऊं, अपने आपको जीवित जला दूं, अपनी स्वा को भस्म में मिला दूं, अपने तन की स्वा को, अपने आपको इतना तप करके इतना अपने शरीर को मैं टॉर्चर करूं। एक्चुअली जो तप होते थे ना पुराने ज़माने में, शरीर को टॉर्चर ही होता था। तप धूनियाँ लगाते थे, आज भी हैं कई करते हैं। गर्मी की ऋतु आती की गर्मी की ऋतु, उसमें आग जला लेते चारों तरफ और बीच में बैठ के नाम जपते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ठंड हो आती की जल में खड़े होके नाम जपते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारे बोलिए धन गुरु नानक। और कलयुग में तप क्या है, गुरु नानक पातशाह बाबा नंद सिंह जी समझाते थे, कहते तो उस तप का फल था सतयुग में, उस तप का फल था त्रेता में, पर कलयुग में कोई अमृत वेले उठे हो 102 103 बुखार, फिर भी स्नान करके बैठ जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहते थे तपा सिर तप है कलयुग में, ये तकलीफ में हो पर अमृत वेला ना छोड़े, तपा सिर तप है। और दूसरा कहते थे कोई कड़वी बात कह दे उसे चुपचाप सहले, कहते थे तपा सिर तप है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। फल झोली में पड़ जाता है तप का, असल तप तो ये है अमृत वेले उठ के नाम जपना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अपने आप को इतने कष्ट दूं तब भी तेरी कीमत मैं नहीं पा सकता वाहिगुरु। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पंखी होके जय पवा सह आसमानी जाओ, नदरी किसे नाओ ना किस पिया ना खाऊं, पंखी होके पक्षी होके मैं उड़ूं, सौ आसमान पार कर जाऊं, नदरी किसे नाओ किसी को दिखाई ना दूं, ना कुछ खाऊं ना पीऊं, फिर भी तेरी कीमत का मैं पता नहीं लगा सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। नानक कागज लख मना, लाखों मन कागज हो, पढ़ पढ़ कीचे पाओ ग्रंथ, पढ़ पढ़ के मैं उसके तेरे भाव करता रहूं, शब्द के नाम के अर्थ करता रहूं। मस्सू तोट ना आवई, जो स्याही होती है उसकी कोई कमी ना हो, चाहे कितनी भी सारे समुद्र स्याही बन जाए। लेखन पवन चलाओ, लिखने के लिए पवन को लगा दूं कि तू लिख, पवन बहती रहती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। फिर भी तेरी कीमत नहीं पा जा सकती तेरे नाम की। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। भाव में कितने भी उस्तत कर लूँ तेरे नाम की, वो छोटी पड़ जाएगी तेरे नाम के आगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। भगत नामदेव जी, घर के बाहर भीड़ रहती है, भीड़ किन लोगों की, बड़े बड़े सेठों, बड़े बड़े ज्ञानियों की, बड़े बड़े महात्माओं की। भगत नामदेव जी के घर में बाहर भीड़ बैठी रहती दर्शनों के लिए, अपनी जिज्ञासा के लिए, सवाल पूछने के लिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्योंकि भगत हैं, परवान भगत, भगत नामदेव जी, उसी गांव का एक सेठ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जो बहुत धनवान है, इतना धनवान है कि सोने के भंडार है उसके पास और दान बहुत करता है। पर किसी ने कहा कि तू इतना दान करता है फिर भी तेरे घर के बाहर मिलने वाले कोई नहीं आते। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मांगने वाले ही आते हैं, वो भी मांगने वाले भी तेरे पास इतनी भीड़ नहीं है जितनी भगत नामदेव जी की झोंपड़ी के बाहर लोगों की भीड़ है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उनकी इज्जत तेरे से ज़्यादा है जानबूझ के किसी ने, जैसे करते हैं लोग। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो सेठ को सच में लगा कि बात तो सही है, मैं इतना दान करता हूँ, मुझे लोग नहीं मानते, नामदेव जी को मानते हैं, क्या है उसमें ऐसा, वो तो कुछ देता भी नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो उसने मन में विचार किया, अपने जो होते हैं साथ में वे क्या करें नामदेव जी को नीचा दिखाएं, लोग मेरी उस्तत ज़्यादा करें, मेरे घर के बाहर ज़्यादा खड़े रहे,
बड़े बड़े लोग आते हैं, नामदेव जी का पता पूछ के झोपड़ी के पास चले जाते हैं, मेरा महल है, अच्छा भोजन भी खिलाता हूँ, दान भी देता हूँ, फिर भी लोग कम आते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरुनाथ। तो सब ने एक आइडिया दिया, कहने लगे तूने आज तक धन बांटा है, तेरे पास सोने का भंडार है, एक दिन तू सोना बांट दे। प्यार से बोलिए धन गुरुनाथ। सोना रख ले ढेर सारा, तकड़ी रख ले, और सबको थोड़ा थोड़ा सोना देते जा, तेरा नाम हो जाएगा, गरीबों की लाइन लग जाएगी। प्यार से बोलिए धन गुरुनाथ, ज़रूरतमंदों की। और तू बांटना मत, जब लाइन लग जाए बांटना शुरू मत करना, कहना जब सब तक भगत नामदेव जी आके सबसे पहले सोना नहीं दान में ले लेते, तब तक मैं किसी गरीब को दान नहीं दूंगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये सारे गरीब पहुंच जाएंगे भगत नामदेव जी के पास तंग करने, वो जब तेरे आगे झुक के सोना मांगेगा तो तू बड़ा हो जाएगा, वो भगत नामदेव जी छोटे हो जाएंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। यही किया उसने, अनाउंस कर दिया कि मैं इस दिन सोना बांटूंगा, भीड़ लग गई सोना दान में। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर ये शुरू नहीं कर रहा बांटना, कहने लगा सबसे पहले मेरा मन है कि भगत नामदेव जी लें। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जब तक वो नहीं लेंगे मैं सोना बांटना शुरू नहीं करूँगा, दान में नहीं दूंगा। और सबने समझाया भी हमको दे दे, वो नहीं आएंगे। पर कहने लगे जब तक वो नहीं आएंगे फिर मैं नहीं बांटूंगा। तो बहुत सारे गरीब जरूरतमंद भगत नामदेव जी के पास चले गए, कहने लगे भाई हमारे लिए आ जाओ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, अगर आप नहीं लोगे तो हमें भी नहीं मिलेगा। भगत नामदेव जी मुस्करा पड़े, क्योंकि वो तो जानते थे वो क्या चाहता है सेठ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर भक्तों के मन में ये भी नहीं होता, ईगो तो होती नहीं, अहंकार तो होता नहीं, वो गरीबों के लिए चल पड़े, चल पड़े सेठ जी से, कहते हैं सेठ जी मैं आ गया हूँ, दे दीजिए सोना जितना देना है दान में। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारे बोलिए धन गुरु नानक। भक्तों की नज़रों में सोने की कोई कीमत नहीं होती साथ संगत जी। इसके पीछे भी बड़ी प्यारी घटना है, हीरे जवाहरात सोना धन उन्हें क्यों नहीं मोह पाता, उसके पीछे कारण है बहुत बड़ा। भक्त जिस अवस्था में रहते हैं ना, दास शॉर्ट में बता देता है, यहाँ पे समझदार लोग समझ जाएंगे। ये अभी अभी हमने क्या बात की है कि लाइट की स्पीड है, 7 से 8 मिनट लगते हैं सूरज को यहाँ पे आने में। ये पॉइंट अगर किसी को ना समझ में आए, दास ने पहले भी कहा था, बात समझ में ना आए तो अपनी समझ पे नाराज़ होना, बात पे नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जो भगत होते हैं, नाम जपने वाले होते हैं, वो शरीर यहाँ पे बैठे बैठे सुरती से कई ग्रहों में जाते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, जहाँ पे साइंस सोच भी नहीं सकती, क्योंकि सुरती की ताकत देखिए। लाइट की स्पीड 8 मिनट लगते हैं सूरज को धरती पर पहुँचने में, और हम अगर मन से चाहे, मन अभी अभी सूरज पे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कितना समय लगा, सेकेंड का 1/100 हिस्सा विचार। ये स्पीड होती है मन की। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। भगत जिन्होंने मन को जीत लिया है वो मन की स्पीड से ट्रेवल करते हैं। गुरु नानक पातशाह की कई जब जन्म साखी पढ़ते हैं ना, तो इस धरती पर नहीं, कई धरतियों पर गए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कल दास वो साखी ले लेगा जिसमें डिटेल में समझाया गया कि कैसे गुरु नानक पातशाह कितने पुरियों की सैर करके आए, और उसका प्रमाण भी दिया फिर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। भगत नामदेव जी, ये गुरु नानक पातशाह की जन्म साखी में लिखा हुआ है कि भगत जहाँ पे रहते हैं ना, वहाँ पे जिस ग्रह में वो बैठे होते हैं, यहाँ से सुरती से, वो ग्रह ऐसा है, वो भक्तों के लिए जगह बनी हुई है। उस ग्रह में सारी धरती ही सोने की है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो उस पर पाँव रख के बैठे होते हैं सारे सोने के ऊपर, वो वहाँ पर ऐसे ऐसे फलों के रस हैं जिसे नाम का रस कहा जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक बार वो रस पी ले कोई, अब ये पॉइंट भी शायद कईयों को समझ में आएगा, ये बात है दसम द्वार या उसके ऊपर के, जिनका नाम अभ्यास शुरू हो जाता है हृदय में, नाभि में, उनका मुंह बैठे बैठे मीठा हो जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, रस भर जाता है मुंह में। ये पता नहीं ये पॉइंट कहाँ से आ गए बीच में, दास ये कहना चाहता है कि ये वही रस है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और जिसने वो रस पिया हो फिर किसी और रस में नहीं, जहाँ को रस हर रस आयो सो अन रस ना ही लपटायो। और जिसके सोने की धरती पे जो बैठे हों तो उन्हें कहा धन और दौलत मोहेगी, उनकी नज़रों में कुछ भी नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक,
वो तो मुस्कुरा देते हैं बस। भगत नामदेव जी खड़े हो गए, कहे सेठ जी दे दीजिए जितना सोना देना है। तो वो सेठ क्या कहते हैं अहंकार से, नहीं नामदेव जी आप बताओ कितना दूँ। बहुत सारा 8-10 किलो सोना रख के बैठा था और पड़ा खजाना बहुत था। और भगत नामदेव जी कहने के, सेठ जी मुझे जाना है जल्दी है, आपको जितना देना है दे दो। सेठ कहने लगे, नहीं आप बताओ कितना चाहिए, मैं उतना दूंगा आपको। पहले प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तब भगत नामदेव जी ने उसका अहंकार तोड़ने के लिए एक तुलसी का पत्ता लिया, उस पर कुछ लिखा और कहने लगे इतना तोल के दे दो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सेठ हैरान हुआ, इतना सा एक तुलसी के पत्ते ने जितना, कहने लगे बस इतना ही दे दे, दे सकता है तो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ऐतिहासिक घटना है सात संगत जी, वो तुलसी का पत्ता तकड़ी के एक पलड़े में रखा गया, उसने थोड़ा सा सोना डाला, पलड़ा भारी तुलसी वाला, थोड़ा और डाला, करते करते 10 किलो डाल दिया वो तुल पत्ता, फिर भारी, वो तोल चेक कर रहा है कुछ गड़बड़ तो नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अभी उसकी सबके सामने रिस्पेक्ट जारी, इज्जत जारी, भी इतना सोना तोल दिया पर तुलसी के पत्ते जितना भी पूरा नहीं कर पा रहा। वो घर गया, भंडारा लेके आया कि तो आज मैं अपनी चाहे 100 किलो दान में दे दूं पर अपनी इज्जत नहीं जाने दूंगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उस सेठ ने जब सारा सोना रख दिया तब भी जब पलड़ा भारी तो हैरान हो गया, कहने का ये क्या है, कहने के पत्ते पे पढ़ तो सही। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पत्ते पे क्या लिखा था पता है, रा, राम भी नहीं आधा रा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहने लगे राम के नाम की कीमत तो भूल ही जा, मैंने तो केवल राह लिखा है, राम भी नहीं पूरा लिखा, तो सारी सृष्टि का सोना इसमें डाल दे तो भी ये भारी रहेगा। ये राम के नाम की कीमत है राम। कहते थे कोई एक बार भी राम कह दे ना, एक बार भी, एक जन्म वापस मिल जाता है नाम जपने के लिए, 84 लाख जोनी नहीं मिलती। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इतनी कीमत है नाम की, और गुरु हमसे बिठवा के कितनी बार राम कितनी बार वाहेगुरु जपवाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कितना तरस है उसका, चुना है आपको उसने। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हमें चुना है, नाम की कीमत कोई नहीं पा सकता, कोई भी नहीं। उसकी कीमत को जानने वाले, कोशिश करने वाले, पाने वाले वो चले गए, उसका अंत पाने की कोशिश करने वालों का अंत हो गया, पर उसका अंत कोई नहीं पा सका। इससे ज़्यादा वाणी क्या कहेगी। गुरु अर्जुन देव जी महाराज कह रहे हैं, ब्रह्म में नहीं जाने भेद, अवतार ना जाने अंत, अवतार भी तेरा अंत नहीं पा सके। गुरु नानक पाशा कह रहे हैं ना, तेरा अंत नहीं पाया जा सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तेरी नाम की कीमत का कोई अंत नहीं पा सकता, तेरा कोई अंत नहीं पा सकता, भी तेरी। प्यार से बोलिए धन
कबीर जी क्या कह रहे हैं, सोई मुख धन है जय मुख कही है राम। राम कहने वाला मुख धन है, क्यों क्या कहा है? आगे की पंक्ति पढ़कर तो मन हैरान हो जाता है, नाम की ताकत। बिहार से बोलिए धन गुरु नानक। कबीर सोई मुख धन है जय मुख कही है राम, राम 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 धन है जाम कही है राम। देही किसकी बापुरी पवित्र होएगो, केवल वो अपनी देही को ही पवित्र नहीं कर लेता राम कह के। जो भगत होते हैं जब वो राम कहते हैं केवल उनकी देही पवित्र नहीं होती, कहते उनके राम कहने से सारा नगर पवित्र हो जाता है। बिहार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। पवित्र होएगो ग्राम, ग्राम कहते हैं गांव को। बिहार से बोलिए धन गुरु नानक। सारा गांव पवित्र हो जाता है अगर एक भगत जन्म ले ले। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। राम कहने वाला, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। नाम जपने वाला, नाम की ताकत। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसलिए तो बाबा नंद सिंह जी के वचन हैं कि कोई नित्यनेमी हो, कोई गुरुमुख नित्यनेमी, जिसको नित्यनेम छोड़ता ना हो अमृत वेले का, वो जिस मोहल्ले में रहता है उस मोहल्ले में भी कोई बुरी चीज़ असर नहीं कर पाती, पूरा मोहल्ला उसकी वजह से बच जाता है। बिहार से बोलिए धन गुरु नानक। एक नित्यनेमी हो, नित्यनेमी जो नित करता हो। बिहार से बोलिए धन गुरु नानक। नाम की ताकत का सोच कर देखिए क्या है। बिहार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। भगत कबीर जी के पास एक सेठ आ गया। सेठ और बहुत सारा एक धन गुरु नानक, बहुत सारा एक गोनी भर के सोना ला के सामने रख दिया कि मुझे नाम की दात दे दो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इतना सारा सोना ले लो, मुझे नाम की दात दे दो। भगत कबीर जी मुस्कुरा पड़े। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कि नाम की दात धन के बल पर नहीं मिलती। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। नाम की दात सोने से मिल जाती तो फिर तो बात ही क्या थी, सारे धनवान नाम लेकर तर जाते। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बहुत प्यारी बात कही कबीर जी ने, सर्वन कीजिए। कंचन स्यों पाये नहीं तोल, कंचन स्यों पाये नहीं तोल, मन दे राम लिया है वो। धन गुरु नानक। राम का नाम मिलता है मन देकर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अपना मन बेचकर राम का नाम मिलता है। मन बेचा सतगुरु के पास तिस सेवक के, जो अपना मन गुरु को बेच दे। तन मन धन सौंप गुरु को हुक्म मनिए पाइए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर नाम की दात चाहिए अपना मन बेच दे। मैंने अपना मन बेचा है कबीर जी कहते हैं, तब मुझे नाम मिला है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मन बेचना किसे कहते हैं? तन मन धन सब सौंप गुरु को हुक्म मानिए पाइए। जो हुक्म मानेगा, तन अगर मन दे दिया हुक्म फिर नहीं मान रहे, मन कहाँ दिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मन देने का मतलब होता है अपनी मत खत्म, जो गुरु कहे बस बात खत्म।
तन, अपना तन भी, अपना मन भी, अपना धन भी दे दिया, फिर हुक्म मने, अगर हुक्म मान लिया तो पाया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, तन मन धन सब सौंप गुरु को, हुक्म मनिए पाइए फिर पाएगा नाम का दान। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। एक शॉर्ट में दास छोटी सी घटना ले लेता है, इसको डिटेल मिलेंगे तो बड़ा आनंद आएगा। आज देखा जाए तो आखिरी दिन है हमारा चालीय का, कल तो गुरुपुरब है, तो आज थोड़ा 6:30 तक कीर्तन करते हैं, रस ले लेते हैं। जयकार बुलाइए, आज प्रभात फेरी की रूट वैसे भी छोटी है, यहाँ से लेके नाना पार्क, नानी पार्क से लेके गुरु अर्जन देव दरबारी जाना है, जहाँ से श्री गुरु ग्रंथ साहब जी आते हैं। इन्होंने भी कहा था कि संगत से कहना कि जरूर दरबार में आए, क्योंकि गुरु ग्रंथ साहब जी वहाँ से आते हैं, लंगर प्रसाद छक्के जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तो ये बहुत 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 ही प्रेम वाली घटना है, क्योंकि कंचन से पाया नहीं तोल मन दे, जिन्होंने अपना तन मन धन, कहने की बात नहीं है, जिन्होंने सच में अपना तन दिया, मन दिया, धन दिया, उन्होंने पाया है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। एक बड़ी प्यारी घटना है, वो श्रवण कर लेते हैं आज, मेरा बड़ा मन था वो ले लेते हैं। गुरु अर्जन देव जी महाराज मेरे 5वें गुरु नानक, ऐतिहासिक घटना है और वाणी में इसका शब्द अंकित है पूरा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये दास इसलिए कह रहे हैं कि इस पे किंतु परंतियां सोचना मत, ऐसा नहीं हुआ होगा, ऐसा नहीं हो सकता, नहीं, गुरबाणी प्रमाणित कर रही है इसको। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, सारे बोलिए धन गुरु नानक। 5वें गुरु नानक गुरु अर्जुन देव जी महाराज लाहौर आए। आपको पता है जब कोई महापुरुष संत, ये तो गुरु हैं, जब जाते थे तो उस नगर के बड़े बड़े सेठ, बड़े बड़े लोग, राजे महाराजे सब दर्शन करने आते थे और सब कहते थे कि हमारे घर में चरण डालो, हमारे घर में चरण डालो, हमारे घर में चरण डालो। श्री अमृतसर साहब से लाहौर गए गुरु अर्जन देव जी महाराज, तो बड़े बड़े लोग आ गए। उन बड़े बड़े लोगों में जो इनके प्रेम करने वाले जो सिख होते थे, गरीब बहुत, हर एक की अवस्था अपनी है, समर्था अपनी है, कोई गरीब है कोई अमीर है, एक अत के गरीब पिता और पुत्र, वो दोनों भी वहाँ पे आ गए दर्शन करने गुरु अर्जन देव जी महाराज के। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये इतने गरीब हैं, इतने गरीब हैं कि दिन में एक समय खाना खाते हैं, पूरा दिन मजदूरी करते हैं, किसी सेठ के पास नौकरी करते हैं, उनकी झोपड़ी है टूटी फूटी, पास में सेठ का कोठी है, हवेली है, उसके पास नौकरी करते हैं और वो खाना मिल जाता है इन्हें। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये दोनों भी फटे पुराने कपड़े पहने हुए और गुरु अर्जन देव जी महाराज जब पता चला लाहौर आए हैं तो वहाँ पहुँच गए, लाहौर के ही थे, पहुँच गए दर्शन करने। और वहाँ पे संगत बैठी है, बड़े बड़े लोग कह रहे हैं हमारे घर में आओ, हमारे घर में आओ। तो जो इनका बेटा है वो भी खड़ा है उसमें, पिता दूर खड़ा है, बेटा आगे खड़ा है, गुरु अर्जन देव जी महाराज के दर्शन कर रहे हैं प्रेम से। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गरीब है अत का, खाने को नहीं है और दर्शन कर रहा है, और बड़े लोग कह रहे हैं हमारे घर में आना। और जहाँ गुरु अर्जन देव जी महाराज जाते हैं बहुत सारी संगत साथ में जाती है, तो हर कोई बुला नहीं सकता, सेठ ही बुला सकते हैं, क्योंकि बुलाएंगे तो इतने लोगों को खिलाएगा कौन। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, सेवा कौन करेगा। पर अगर ऐसा ही है तो गरीब निवास कौन कहेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। मेरा गुरु गरीब निवास, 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 मेरा गुरु गरीब निवास। घर से बोलिए धन गुरु नानक। मेरे गुरु अर्जुन देव जी महाराज गरीब निवास। जब सब अपने अपना समा मांग रहे हैं तो गुरु अर्जन देव जी महाराज भीतर की जान के, भावना देख के, श्रद्धा देख के, जिसके पास जाना होता है
पास में खड़े सेवादार को कह देते कि इसे ये समा दे दे, ये दिन दे दे, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, लिखते जा रहे हैं। जो बाप बेटे में से जो बेटा हाथ का गरीब जो दिन में एक टाइम खाना खाते हैं, वो जब देख रहे हैं गुरु अर्जन देव जी सब घर में बुला रहे हैं, आगे बढ़ के खड़ा हो गया। गुरु अर्जन देव जी माँ कहते हैं, हाँ बेटा, बेटा बोलो हमारे घर में आइए, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, हमारे घर भी आइए। गुरु अर्जन देव जी महाराज उसके मन की स्थिति को पढ़ रहे हैं, अंतर्यामी है, जानते हैं इसके अपने खाने के लिए नहीं है और हमें बुला रहा है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, मुस्कुरा रहे हैं उसे देखकर। और से संगत हैरान है कि ये घर में कैसे बुला रहा है, कई सौ लोग साथ में आएंगे, कि कैसे सेवा करेगा। और गुरु और प्रेम, गुरु प्रेम का भूखा है, श्रद्धा का, भोजन का नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। मेरे दाता गरीब निवाज कहने के ठीक है, इसका नाम लिख लो, फलाने दिन इस समय इसके घर में आएंगे, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो बड़ा खुश हो गया और चला गया। पीछे गया तो पिताजी ने खींच लिया, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, क्या कर दिया तूने, ये क्या कर दिया तूने, हमारे पास अपने खाने को नहीं है और तू कह रहे गुरु साहब जी को बुला लिया तूने, अब हम क्या करेंगे। ये भी सोच के हैरान हो गया, खुशी में भूल ही गया था कि अपने खाने को नहीं, हालत क्या है अपनी, पर गुरु को बुला बैठा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो कहता पिताजी अब क्या करें, ये तो मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, हम क्या करेंगे। पिता कहे अब तो तूने बुला लिया है और गुरु को बुला के फिर मना करें, ये पाप हम नहीं कर सकते, चल कोई ना कोई रास्ता विचारते हैं, कुछ ढूंढते हैं, कोई तो कोई रास्ता तो निकलेगा। दोनों पिता पुत्र टेंशन में चिंता में घर गए, बैठे हैं झोपड़ी में, सोच रहे क्या करें, अब गलती हो गई। तो पिता कहता है काम करते हैं, सेठ के पास जाते हैं जिसके पास काम करते हैं, 500 रुपये किसी तरह से उधार मिल जाए। उस ज़माने में 500 रुपये बहुत बड़ी रकम होती थी, हम सारा जीवन बिक जाएंगे, उसका नौकर गुलाम बन के रहेंगे, जो काम कहेगा करेंगे, कहेंगे चाहे हमारे से ब्याज के पैसे भी हमारी गुलामी से निकाल ले, कुछ भी कर ले, हम बिक जाते हैं। 500 रुपये दे दिए हमें, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु की संगत घर में आनी है, गुरु ने आना है, पूड़ियाँ मिठाइयाँ सब कुछ होना चाहिए, 500 रुपये लगेंगे, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो इन्होंने सेठ से जाके बात की कि ब्याज भी चुका देंगे, अब मूल भी चुका देंगे, सूद भी जितना चाहिए ले लेना, 500 रुपये हमें दे दें, हम गुरु को बुला बैठे हैं, भूल कर बैठा है ये, पर हम अभी कुछ, हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, दो ऑप्शन है, या तो हम आत्महत्या कर लें या तो हम गुरु को बुला के सेवा कर लें। तो सेठ ने कहा नहीं नहीं आत्महत्या करने की ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हें 500 रुपये दे देता हूँ, पर काम करके सब चुका चुकता कर देना, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सेठ ने सोचा अभी धनवान हूँ मैं, मेरा पड़ोसी है और काम भी दोनों मेरे पास ही करते हैं, सारा जीवन में ही वसूल कर लूँगा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सेठ मान गया, ये दोनों खुश हो गए और जाके जगत राम हलवाई नाम आया इतिहास में, उसे जाके कहते मिठाइयाँ बना, इस तारीख को ढेर सारी मिठाइयाँ, इतने लोग आएंगे उससे ज़्यादा बना, हम तुझे 500 रुपये देंगे। कहने का 500 रुपये तुम्हारे पास, कहने का सेठ ने कहा है। तो उसने सेठ से पूछा, सेठ ने कहा ठीक है अब बना दो मैं दे दूंगा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो बड़ा धनवान सेठ था, जगत राम खुश हो गया, इतना बड़ा ऑर्डर मिला, उसने मिठाइयाँ बनानी शुरू कर दी, इतना मिठाइयाँ, इतनी सारी संगत आएगी, गुरु साहब जी आएंगे। पर इम्तिहान है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, इतनी आसानी से सब कुछ कहाँ हो जाता है। गुरु अर्जन देव जी महाराज उसे देख के मुस्कुरा रहे थे, इम्तिहान था बड़ा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। लोगों ने सेठ के कान भर दिए, होते हर तरह के लोग इस दुनिया में, पहले से हैं, दुनिया के अंत तक चलते ही रहेंगे, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जिनसे दूसरे की खुशी देखी नहीं जाती, वो महापुरुष कहा करते थे ना, आज के लोग, हम लोग अपने दुख से इतने दुखी नहीं है जितने दूसरे के सुख से दुखी हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मेरे पास चाहे फॉर्चुनर हो, सामने वाले के पास अगर BMW है तो मेरे पास क्यों नहीं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उसके पास क्यों है, मेरे पास चाहे ना हो, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो है ना, एक भगवान प्रसन्न हो गया किसी पे, था थोड़ा आदमी, नाम जपा बड़ा, प्रसन्न हो गया, कहते हैं मुझे भगवान, कहते जो चाहिए मांग ले, वो मांगने लगा, कहने की एक बात सुन ले, भगवान जानता था उसकी हालत, कहता याद रख तू जो मांगेगा तेरे पड़ोसी के पास उसे डबल मिल जाएगा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब पड़ोसी से तो हर कोई चिढ़ता है,
चाहे पता नहीं कुछ काम हो या ना हो, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये बात मनमुख की है, गुरुमुख नहीं। गुरुमुख पड़ोसी हो कोई भी हो, अगर गुरुमुख है नाम जपने वाले तो फिर तो स्वर्ग है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाबा नानसिंह जी कहते थे इसका भी शुक्राना किया करो, नेक पड़ोसी मिला हो, क्योंकि अगर पड़ोसी ही गलत मिल जाए ना सारा जीवन जीना आराम कर देता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। हर चीज का शुक्राना किया करो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। तो भगवान कहता है ठीक है, जो मांगेगा मिलेगा, पड़ोसी को डबल मिलेगा। कहने का भक्ति मैंने की, पड़ोसी को डबल क्यों मिलेगा? तो कहने का भक्ति तूने की है, पर मेरी मर्जी, भगवान कहता है तेरे पड़ोसी को डबल दूंगा, जो चाहिए मांग ले। कहता मैं दो काड़े मांगूंगा तो उसे चार मिल जाएंगी। भगवान कहता तू चार मांग लेना। कहता उसका क्या फायदा, उसको आठ मिल जाएंगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहता तू आठ मांग ले। कहने का बात वो नहीं कि मुझे कितनी, उसे डबल क्यों मिलेंगी। भगवान कहता होगा ना तो ऐसे, तू सोच के बता तुझे क्या चाहिए। तो बड़ा सोच के पता उसने क्या कहा, मेरी एक आंख ले लो ताकि वो अंधा हो जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये हालत है हमारी, अपना नुकसान झेलने को तैयार है कि उसका नुकसान हो जाए, हमारा फायदा चाहे दूसरे का नुकसान हो जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। ये आईना है समाज का। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ऐसे ही लोग पहुंच गए जगत राम सेठ के पास, जगत राम तो हलवाई था, सेठ के पास पहुंच गए कि सेठ जी आप इन्हें क्या कर दिया, 500 रुपये देने का वादा कर दिया, इनके घर में आएंगे गुरुसाहब जी झोंपड़ी में, लोग क्या कह रहे हैं पता है शहर के, इतना बड़ा सेठ गुरुसाहब जी को नहीं बुला पा रहा और ये नौकर बुला रहे हैं गुरुसाहब जी को। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सेठ ने कोई सेवा नहीं की गुरु अर्जन देव जी महाराज की, इतना बड़ा सेठ हो के और इसके नौकर सेवा कर रहे हैं, सेठ तुम्हारी थूथू हो रही है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मन में घृणा भर दी। सेठ ने सोचा बात तो सही है, ये नौकर मेरे, ये गुरु साहब जी की सेवा करेंगे, दुनिया इन्हें इनकी वाहवा करेगी और मैं इतना धनवान। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसने उन्हें बुला के मना कर दिया, मैं धन नहीं दूंगा 500 रुपये। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये दोनों चरणों में गिर पड़े कि हम किसी किसी जगह के नहीं रहेंगे, मर जाएंगे, गुरु को क्या मुक्ति कहेंगे, संगत घर में आएगी भूखी जाएगी, इससे अच्छा तो मर जाना है, ऐसे मत करो सेठ जी, बहुत मिन्नतें की। सेठ ने कहा कुछ भी हो जाए मैं धन नहीं दूंगा। जगतराज सेठ ने हलवाई ने मिठाइयाँ बनानी शुरू कर दी है, क्या कहूँगा मैं उसे। तो सेठ खुद चला गया जगत राम सेठ के पास कि भाई मिठाइयाँ मत बनाना, मैं पैसे नहीं देने वाला। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जगत राम सेठ ने मिठाई बनानी बंद कर दी, पैसे नहीं आएंगे तो मैं क्यों बनाऊँ। अब ये दोनों बाप बेटे झोंपड़ी में बैठे सोच रहे, रो रहे हैं कि अब क्या करें, इतनी ख़राब किस्मत हमारी कि गुरु साहब जी आ रहे हैं और हम सेवा तक नहीं कर सकते। तो आखिर में बेटे ने कहा देखो दो तरीके हैं फिर से, या तो आत्महत्या कर लेते पिताजी, या दूसरा एक और तरीका है, हमें पता है ये सेठ धन कहाँ रखता है, इसके घर में काम करते हैं, क्यों ना चोरी कर लें। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हम चोर नहीं है, चोरी नहीं करना चाहते, पर मजबूरी है कर लेते हैं, पर इसकी पाई पाई लौटा देंगे ब्याज के साथ मेहनत करके, इस वक्त हमें ज़रूरत है, पिता भी मान गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पुराने ज़माने में ना घरों के ऊपर ना पत्थर रखा होता था, आप जी भी आज देखोगे ना तो मैंने देखा है कि वो जो पत्थर के घर होते हैं कांच लगे होते टुकड़े, बड़ी बड़े घरों में पुराने ज़माने में, अभी भी पंजाब में जाएंगे तो कांच के टुकड़े या ग्रिल लगी होती है जिससे रोशनी अंदर आती है दिन में। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उस ज़माने में हवेली में भी ऐसे पत्थर रखे होते थे जिसमें से रोशनी अंदर आती थी, दिन में पत्थर हटाते रात को रख देते, थोड़ी सी जगह होती थी झरोखे के जैसे। रात का समय ये दोनों बाप ने रस्सी से बेटे को नीचे उतारा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हवेली में बेटा जाके जहाँ धन पड़ा होता वहाँ से प्रॉपर जितने चाहिए थे 500 रुपये लेके आया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु से माफ़ी मांगी, मनी मन पाछा चोरी कर रहे हैं पर माफ़ कर देना, हमारे पास कोई रास्ता नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जब रस्सी से ऊपर खींचा बेटा झरोखे में फंस गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाप खींच रहा है, पिता खींच रहा है, बेटा फंस गया है, कंधे फंस गए उसके, निकल नहीं पा रहा, सर ऊपर है कंधे फंस गए, पिता खींच रहा है पर नहीं निकल पा रहा। पूरी रात लगे रहे, पूरी रात खींचते रहे, पिता बुजुर्ग है, ताकत नहीं शरीर में, खींच नहीं पा रहा, बेटा फंस गया, जोर ही नहीं लगा पा रहा। जब सूरज निकलने लगा पिता कहने लगा, बेटा कहने लगा पिता सुने मेरी बात, यह समय अब डिसीजन लेने का है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। निर्णय लेने का है, हम गुरु पे उंगली नहीं उठने दे सकते कि सिख गुरु के चोर होते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर मैं पकड़ा गया
दुनिया कह के क्या कहेगी, गुरु अर्जन देव जी महाराज का सिख चोर, गुरु पे उंगली उठेगी। तो पिता कहने का फिर क्या करें अब, धन गुरु नानक क्या करें अब। तो पिता बेटे ने क्या कहा, ऐतिहासिक घटना है साथ संगत जी, शब्द अंकित है। बेटा कहता है पिता मेरी गर्दन काट दो, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, मेरा धड़ मिलेगा, धड़ से पहचान नहीं होगी कि मैं कौन हूँ, धड़ काट दो। पिता कहने लगा अपने बेटे का सर कौन काट सकता है। बेटा कहने लगा देखो अगर मैं पकड़ा गया मैं तो आत्महत्या कर लूँगा, मर तो मैं वैसे भी जाऊँगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, मेरे गुरु पे उंगली उठेगी, इससे पहले मैं मर जाना पसंद करूँगा, और ऐसे तो मेरा जीवन लेखे में लग जाएगा गुरु की सेवा में। आप 500 रुपये ले लो जो मैं लेके आया हूँ, वो दे दिए थे पहले इसने, और फिर कहने लगा कि बस मेरा सर काट के आप ले जाओ, धड़ यहाँ रह जाएगा, पहचान में नहीं आएगा। गुरु साहब जी से कहना बेटा कहीं दूर गया है, और सब जगत राम हलवाई को 500 रुपये दे के संगत की बहुत अच्छे से सेवा करना, और मुझे भूल जाना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ऐतिहासिक घटना सात संगत जी, पिता ने अपने बेटे का सर काटा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, काट दिया सर। इसीलिए तो वो पंक्ति आती है ना कि ये जो बाजी है ना प्रेम की बाजी है, प्रेम की बाजी सर देकर होती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, जिन्हें प्रेम की होती नहीं प्रेम वाली गली विचों कोई कोई लंघता, जे तो प्रेम खेलन का चाओ सिर तर तली गली में रे आओ, इत मार्ग मार्ग पैर तरी जय सिर दी जय कान ना की जय। वाणी की पंक्तियां जो हैं उसे साबित किया है गुरुमुखों ने। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, इन पंक्तियों पर चल कर दिखाया है कि अगर प्रेम के प्रेम का खेल खेलना है तो सर को अपने हाथ में लेकर आओ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इस पुत्र का गला पिता ने काट दिया, गले को रोते हुए ले गया, शरीर धड़ जमीन पे गिर गया। सेठ उठा, सेठ ने देखा कि किसी का धड़ पड़ा, घबरा गया कि मुझ पे केस हो जाएगा, सिपाही पकड़ के ले जाएंगे, भी किसी का तूने कत्ल कर दिया है। ये दौड़ा झोंपड़ी में पिता के पास कि मेरे घर में लाश पड़ी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, मेरे घर में लाश पड़ी है, तू किसी तरह इसे ठिकाने लगा दे, 500 रुपये दे दूंगा जो तू कह रहा था। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, वो ले ले 500 रुपये, मेरी जान बचा दे। पिता खुश हो गया, कहने का सेठ जी पैसे की जरूरत नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, पर आपने इतनी हमारे काम किए हैं, आपने इतनी हमें भोजन दिया है, आपका परोपकार है, मैं शरीर ले जाता हूँ। पिता खुश हो गया कि शरीर मिल गया बेटे का। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, वो शरीर ले जाके इसने झोंपड़ी में एक दूसरे कमरे में रख दिया, और जो धड़ था, जो गर्दन थी, जो सर था, वो उसके साथ जोड़ के कपड़ा डाल के रख दिया, क्योंकि समय हो गया था दोपहर को गुरु अर्जन देव जी महाराज के आने का। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कि एक बार गुरु अर्जन देव जी महाराज आ जाएं, सारे सुखों की सेवा हो जाए सारी संगत की, उसके बाद में फिर इसका संस्कार कर दूंगा। जगत राम हलवाई के पास दौड़ा, पैसे दिए कि मिठा ये ले, पैसे पहले ले ले, मिठाई बना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, वो खुश हो गया, उसने कई कारीगर लगा दिए, मिठाइयाँ बननी शुरू हो गई। समय आया मेरे पांचवें गुरु नानक गुरु अर्जन देव जी महाराज आए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, मेरे गुरु अर्जन देव जी महाराज। आप सोचो तत्ती तवी पर बैठे, इतनी समर्था के होते हुए, सारी सृष्टि के मालिक होते हुए, मरे हुए को जीवित करने की ताकत रखने वाले तत्ती तवी पर बैठे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ऐसे गुरु अर्जन देव जी महाराज जब आए, इस पिता ने जिसका नाम इतिहास में आया है सम्मन, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, बेटे का नाम आया है मूसन, ऐतिहासिक नाम है ये समन मूसन। कहने लगे समन मूसन कहा है? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो कहने लगे पाछा अंदर तो आइए, भीतर आइए। टूटी फूटी खटिया पे चादर बिछाई, गुरु अर्जन देव जी महाराज को बिठा दिया। गुरु अर्जन देव जी महाराज सब जानते हैं अंदर की, मुस्कुरा रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाहर गली में पंक्ते लग गई संगतों की, सैकड़ों की तादाद में संगत आई, जी भर कर मिठाइयाँ खाई गई, बांटी गई, क्योंकि बहुत बहुत ज़्यादा 500 रुपये होते उस समय के। संगत बहुत प्रसन्न हुई, पर गुरु महाराज गुरु अर्जन देव जी महाराज के आगे थाल रखा है वो नहीं खा रहे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो कहते हैं सम्मन कहते हैं पाछा आप भी खाइए, आप तरस करके हमारे घर में आए हैं जी, झोंपड़ी में आए हैं।
गुरु अर्जुन जी महाराज कहते, देख समन, तूने हमें नहीं बुलाया था, बुलाया था मूसन ने, बिहार से बोलिए धन गुरु नानक, हम उसके कहने पे आए थे, वो जब तक नहीं आ जाता हम नहीं खाएंगे, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो कहाँ गए? तो कहते अच्छा बहुत दूर गया है, वो नहीं आ पाएगा, आप भोजन खाइए। आंखों में आंसू है, रो रहा है, बता नहीं सकता, गुरु को बता दिया तो वो खाएंगे नहीं, संगत भी खाएगी नहीं, संगत की सेवा हो जाए, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आप थोड़ा विचार करके देखो, थोड़ा विचार, घर में पुत्र की लाश पड़ी है, रात को खुद गर्दन काटी है, और संगत घर में आई है, संगत का दिल ना दुख जाए, संगत भोजन ऐसा हो ना खाए, प्रसाद ना खाए, संगत की खुशी के लिए। और विचार क्या है उस पुत्र के, कि सिख पर गुरु पर उंगली ना उठ जाए, अपने पकड़े जाने का डर नहीं है, अपने मरने का डर नहीं है, गुरु पर उंगली ना उठ जाए कि मेरी वजह से कि सिख चोर होते हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। थोड़ा सा भय रखो, जब भी कोई गलत काम करने जाते हो जिसे दुनिया देख के गुरु पर उंगली उठाए कि ये अमृत वेले जाता है, गुरु नानक का सिखो के ऐसे कर रहा है, प्यार से बोलिए दान गुरु नानक। ये बहुत बड़ी हद तक है, बहुत बड़ी। इससे बचने के लिए उसने अपना सिर कलम करवा लिया, तभी तो इतिहास में नाम है, प्यार से बोलिए दान गुरु नानक। गुरु अर्जुन देव जी महाराज कहने के, मूसन बुलाओ उसे, कहने के पाछा आप भोजन खाई है, कहने के समन बुलाओ उसे, आवाज दे। तब मूसन ने, समन ने हाथ जोड़ दिया, पाछा जहाँ मूसन गया है वहाँ तक मेरी आवाज़ नहीं पहुँच सकती, हाँ आप बुलाओ, आपकी आवाज़ पे वो आ सकता है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु अर्जुन देव जी महाराज ने, मेरे सर्व कला समर्थ मालिक ने, गरीब निवाज ने आवाज़ दी, मूसन हम आए हैं, तू कहाँ है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। भीतर से आवाज आया, आया गुरु जी, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। चादर उठाई, सर धर से जुड़ा हुआ मूसन जीवित आके हाजिर हजूरी में खड़ा है, पिता देखकर हैरान, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मूसन को मुस्कुराता हुआ देख के मूसन पास में बैठ के सेवा कर रहे, गुरु अर्जुन देव जी महाराज खा रहे हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जब ये सब कुछ हो गया तब गुरु अर्जुन देव जी महाराज ने सबको बुलाया संगत को, और ये सारी घटना खुद सुनाई संगत को, सारी घटना कि ये ऐसा किया है इन्होंने, संगत की सेवा करने के लिए, गुरु की खुशी लेने के लिए ये बलिदान दिया है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहते मुझे खरीद लिया इन्होंने, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जिन्हें प्रेम कियो नहीं प्रपा, ऐसा प्रेम किया इन्होंने। फिर कहा कि जो जो गुरु है वो धनवानों का नहीं है, गुरु अर्जुन देव जी महाराज ने कहा, कहते रावण कोई रंक नहीं था, रावण कोई गरीब नहीं था, वो सोने की लंका थी उसके पास, पर उसको भी शिव जी को प्रसन्न करने के लिए 11 बार अपना गला काट के चढ़ाना पड़ा था, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और ये पंक्तियाँ जो गुरु अर्जुन देव जी महाराज ने सम्मन मूसन को कही संगत को, ये दर्ज है वाणी में, श्रवण कीजिए। समन जो इस प्रेम की दम क्रियो होती साट, रावण होते सो रंग ने जिन सिर दीने काट, रावण होते सो रंग ने जिन सिर दीने का। धन गुरु नानक, रावण कोई रंक नहीं था, गरीब नहीं था, फकीर नहीं था, अगर सोने से शिवजी मिल जाते तो सारी लंका दे देता वो, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उसे भी सर काट के आगे रखना पड़ा था, ये सर का सौदा है अगर प्रभु को पाना है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसीलिए कहा तेरी कीमत नहीं पाई जा सकती, कोई कीमत नहीं है, पर पाचा कहते हैं ना कीमत प्रेम, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जिन प्रेम की हो तिन्हीं प्रेम में वो बिक जाता है, वो खुद बिक जाता है कि प्रेम लेके आ मुझे ले जा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। प्रेम में वो जूठा खा लेता है, प्रेम में वो नौकर बन जाता है, धन्ने के हल चलाता है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन्ना उसे काम करा रहा है, वो पत्थर में से प्रगट क्यों किया उसने भगवान को, उसकी मंशा क्या थी जब मांगा उसने कि मुझे ठाकुर दो, कि मैं
पंडित जी से पूछा भाई ये इसका क्या फायदा है ठाकुर की पूजा करता है, पंडित कहता है मेरे सारे काम ये करता है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, हम कहते हैं ना गुरु नानक हमारे सारे काम करता है, ऐसे पंडित जी ने भी कह दिया, किसी ने सच मान लिया, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कहता है मेरे पास इतने सारे आदमियों को तनख्वाहें देता हूँ हल चलाने के लिए ये करने के लिए, सारे काम वो कर देगा मुफ्त में, तो पंडित जी हाँ मैं सर हिला दिया, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, तो कहता ठाकुर दो मुझे, पंडित जी ने बहुत समझाया भी ऐसे नहीं होता पर नहीं माना, तो एक पत्थर को कपड़े में लपेट के दे दिया, वो मूर्ति भी नहीं थी पत्थर था, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, बाबा नंद सिंह जी कहते थे उसने अपनी पत्थर में से नहीं भावना में से प्रकट कर लिया गुरु को, वो रख दिया और पीछे पड़ गया अभी खाना खाओ दूध पियो, वो देखता तो पंडित जी रोज खिलाते, सारी घटना सबको पता है, उसने क्यों किया ये सब कुछ कि काम करवाना चाहता था और भगवान ने उसके सारे काम किए, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, वो प्रेम में बिक गया पीछे ही पड़ गया, दूध पियो पंडित जी से पीते हो मुझसे नहीं पीते, मेरे से नाराज हो पीछे ही पड़ गया, मैं भी नहीं खाऊंगा आप नहीं खाओगे, तो भगवान को आना पड़ा, फिर से बोलिए धन गुरु नानक, शुद्ध भावना पवित्र हृदय सच मान बैठा, हम तो चाहकर भी सच नहीं मान पाते, फिर से बोलिए धन गुरु नानक, पंडित जी ने उसे कह दिया कि ये पत्थर ही भगवान है, उसने मान लिया, गुरु गोविंद सिंह जी हमें थक गए कह कह के, गुरु ग्रंथ जी माने हो प्रगट गुरा की देह है, प्रगट गुरु बैठा है, गुरु ग्रंथ जी मान्यो प्रगट गुरा की देह, गुरु ग्रंथ जी मान्यो रोज गाते भी हैं, मन फिर भी नहीं मानता, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कितने अंदर पाप भरे पड़े हैं, कितनी मैल है कि मन मानता ही नहीं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, मानेगा एक दिन जो नित्यनेम संभालेंगे जो अमृत वेला संभालेंगे उनका मन एक दिन मान जाएगा, मन मानिया तो हरे जानिया, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, इसीलिए नाम की कीमत कोई नहीं कह सकता पर जिसके पास प्रेम है वो नाम का सौदा ले सकता है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पीते ही कीमत ना पवे, ना बड़ा ना
ना पवे कीमत ना पवे दसवीं कवियो वाच बेनती चौपाई अमरी करो हाथ दे रचा पूर्ण होए चित के इच्छा तब चरणन मन रहे हमारा अपना जान करो प्रत पारा हमरे दुष्ट सब है तुम कावो आप हाथ दे मोए बचावो सुखी बसे मोरो परवारा सेवक सिख सब कर तारा मोर अच्छा निज कर दे करिए सब रन को आज संगरिए पूर्ण होए हमारी आशा और भजन के रहे प्यासा तुम्हें छाड़ कोई और ना क्या जो पर चाहो सो तुम ते पाओ सेवक सिख हमारे तारी है चुन सत्र हमारे मारी है आप हाथ दे मुझे उभरी है अर्ध काल का त्रास नुवरी है पूजो सदा हमारे पछा यस तुझ जो करियो रचा राख ले मुझे राखन हारे साहिब संत साहिब दीन बंद दुष्टन के हंदा पुरी तर दस कंता काल पाए ब्रह्मा बप तरा काल पाए सब जो अवतरा काल पाए कर विष्ण प्रगासा सकल काल का किया तमासा जमन काल जो की शिव कियो वेद राज ब्रह्मा जो थियो जमन काल सब लोक सवारा नमस्कार है ताए हमारा जमन काल सब जगत बनायो देव दैत जग छनि उपजायो आद अंत के अवतारा सोई गुरु समझो हमारा नमस्कार तिसही को हमारी सकल प्रजा जिन आप सवारे सेवकन को शिव गुण सुख दियो सतरन को पल मोहबत कियो कट कट के अंतर की जानत भले बुरे की पीर पछानत चीटी ते कुंजर अस्तोला सब पर कृपा दृष्टि कर भोला संतन दुख पाए ते दुखी सुख पाए साधन के सुखी एक एक की पीर पछाना कट कट के पट पट के जान जब उदकर्ष करा कर तारा प्रजा तर्क तब दे अपारा जब आकर्ष कर तो कब सब जेते बदन श्रेष्ठ सब दार आप आपने बोझ उतार तुम सब ही ते रहत निरालम भेद भेद अरे आलम निरंकार निर्विकार निर्लंब आद अनिल अनाद असंभ तांका मूढ़ उचार तो भेदा को पेव न पाप तो भेदा तांको कर पान अनुमान महा मूढ़ कछ भेद न जान महान देव को कह तु सदा शिव निरंकार का चिन्हत न पेव आप अपनी बुद्ध है जेती तो पेन पेन तो तुमरा लखा न जाए पसारा सजा प्रथम संसारा एक रूप अनूप स्वरूपा अनंत पयोराव कई कोपा अंडज जेरज से तज कीनी कुछ खान बहो रच देने कहूं कुल राजा अब बैठा सपट प्यो संतरे फैठा सगरी श्रेष्ठ दिखाए अचंभव आद जुगाद स्वरूप से अंभव अब रक्षा मेरी तुम करो सिख संगरो दुष्ट जिते उठवती उत पाता सकल मलेश करो रण काता जे अस तुझ तब सरणी परे के दुष्ट दुख तो हव मरे उर्क जवन पग परे तिहारे के तुम संकट सब तारे जो कल को एक बार ते है आके काल निकटने है रक्षा होई ताए सब काला दुष्ट अरिष्ट करे तत्काला कृपा दृष्टन जाए निहारो आके ताप तनक मोहर हो
और ए तो सिद्ध कर्म सब होई दुष्ट जा छै सके न कोई एक बार जिन तुम्हें संभारा पास ते ताए जिन नर नाम ते हारो कहा दुष्ट लोक ते रहा खड़ग के तुम्हें शरण तिहारी हाथ दे ले ओ बारी सर्व डोर मो सहाई दुष्ट लोक ते ले ओ बचाई खड़ग केत मैं शरण तिहारी हाथ दे ले ओ बारी सर्व डोर मो सहाई दुष्ट दुख दे ले ओ बचाई। राम कली मोहल्ला तीजा आनंद क्यों कार सतगुर प्रसाद आनंद पिया मेरी माए सत गुरु मैं पाया सतगुर का पाया रतन परवार परिया शब्द गावन आइया कहे नानक आनंद होआ सत गुरु मैं पाया सारना अंगीकारो करे तेरा कार्य सब सवारना साचे साहिबा क्या नहीं कर तेरे घर ता तेरे सब कुछ है जिसे सोपारे सच्चे सैल क्या ना इंगर तेरे साचा नाम मेरा आधारो साचा नाम मेरा आधार साच नाम आधार मेरा जिन भुक्का सब गवाइया कर सान सुख मन आए वस्या जिन इच्छा सब पूजाइया साचा नाम मेरा आधार साचा नाम घर सबागे सबद वाजे कला जित कर तारियां पांच दूत वस कीते काल कंटक मारिया मन सुनो बड़बागी हो सगल मनोरथ पूरे पार ब्रह्म प्रपाया उतरे सगल सूरे कहते पवि सतगुरु रे अपरपूरे बिनवंत नानक गुर चरण लागे वाजे अनह तुरे सलोक पवन गुरु पाणी पिता चंगियां बुरियां आईया वाचे धर्म हजूर करमी आपो अपने जिनी नाम ध्याया जिनी वाहे गुरु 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 जिन्नी नाम ध्याया
मशक्कत काल नानक ते मुख उजले खेती छोटे नाल। बोलो वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह फतेह वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे। नमः शिवाय। शिव जी सदा Oh।
गुरु जी सदा जय गुरु जी की।